देखी हाँ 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 कद्दी की प्रॉब्लम आ रही है भाई इन्हू भाई हो गए 6 महीने हो गए ठीक बस उदो बने तो बाद देखी फिर डबल सोल करके अल्सर बन गया। अल्सर का हीट सारी कड्ढी प्रॉपर सही वाइट लाइन भी खराब डबल सोल करके इंजरी हील के इंजरी बन गई। ये हूफ की केयर नहीं करी किदा के केस होर खड़ा अपने को भी हम चेक करवाने केस है ये भी वही हाल है। आया बनी गल करी पूरा सिरा हो जाना। तू देखता सी पैर ही बाले बड़े दी यार एक टंगारी का उसकी भर गई ये जंग करदी हूँ तुरदी भी आया लग गया भी पता नहीं की हो गया।